अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपसे शेयर करूंगी चटखानेदार चिकन बिरयानी बनाने की रेसिपी, जो कि आपके इफ्तार को चार चांद लगा देगी। तो वीडियो को आपने एंड तक क्लास में देखना है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर लहसुन और प्याज को मैंने पकने के लिए रखा हुआ था। 3 बड़े साइज़ के मैंने यहाँ पर प्याज लिए थे, 5 से 6 पीसेस लिए थे मैंने लहसुन के, और तकरीबन मैंने यहाँ पर 1.5 गिलास पानी ऐड किया था और बिल्कुल इसको मैंने मीडियम आंच पर पकने के लिए रख दिया था। इससे प्याज लहसुन जो है वो सॉफ्ट हो जाता है। साथ ही जैसे हमारा यहाँ पर प्याज लहसुन थोड़ा सा सॉफ्ट हो गया था, मैंने इसमें 3 बड़े साइज़ के टमाटर ऐड किए हैं और स्पाइसेस भी ऐड कर लेते। 2 टेबल स्पून जाएगी इसमें रेड चिली पाउडर, 1 टेबल स्पून इसमें मैं ऐड करूँगी नमक, और हाफ टेबल स्पून मैंने इसमें ऐड की थी हल्दी। 1 टीस्पून जाएगा इसमें गरम मसाला, और साथ ही इसमें मैं ऐड कर दूंगी यहाँ पर तकरीबन 1 टेबल स्पून था अदरक का पेस्ट, और 3 से 4 यहाँ पे मैंने छोटे साइज़ की सब्ज़ मिर्ची ली थी। और तमाम चीज़ों को ऐड करने के बाद यहाँ पर स्पून की मदद से इसे मैश कर लेंगे। मैश करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि इससे हमारा मसाला बहुत ज़्यादा स्मूथ बनेगा। आप इसे मैशर के मदद से भी मैश कर सकते हैं। तो यहाँ पर तमाम चीज़ हमारी थोड़ी सी मैश हो गई थी, और चिकन यहाँ पे मैंने लिया था तकरीबन 3 पाव के करीब यहाँ पे चिकन था। और चिकन ऐड करने के बाद इसे हम कवर करके रखेंगे थोड़ी देर, और तब ताकि हमारा जो यहाँ पर चिकन है वो थोड़ा सा खुल जाए और थोड़ा सा यहाँ पर उसका कच्चापन भी दूर हो जाए। तो यहाँ पर चिकन को पकते हुए तकरीबन 9 से 10 मिनट हो गए थे, और टमाटर वगैरह जो भी चीज़ें हमने इसमें ऐड की थी वो अच्छी तरह से चिकन के साथ पक रही हैं, और चिकन का कलर भी चेंज हो गया है, और चिकन प्रॉपर तरीके से यहाँ पर खुल चुका था। और बस इसकी आपने अच्छी तरह से यहाँ पर थोड़ी सी बुनाई करनी है। और यहाँ पर मैंने मज़ीद यहाँ पर जब इसका थोड़ा सा ऑयल सेपरेट हुआ था तो मैंने यहाँ पर तकरीबन 2 टेबल स्पून के बराबर सब्ज़ मिर्ची, या आप वैसे अगर मैं बताऊँ तो मैंने यहाँ पर 2 से 3 सब्ज़ मिर्ची और रेड चिली भी थी इसमें, तो वो इसमें ऐड करके इसका हमने एक अच्छा सा मसाला तैयार करके तो फ्लेम को मैंने ऑफ़ कर दिया था। तो यहाँ पर चावल मैंने लिए थे आधा किलो। चावलों को एक कनी आपने इसको बॉयल कर लेना है, थोड़ी सी यानी कि कच्चापन होना चाहिए। तो चावल हमारे बहुत अच्छे यहाँ पे बॉयल हो गए थे। एक लेयर हम यहाँ पर चावलों की लगाएंगे, और जो हमने चिकन जो मसाला हमने तैयार करके रखा हुआ था, तो एक लेयर ऐड करने के बाद यहाँ पर ऊपर मैं थोड़ा सा ना नमक ऐड करती हूँ, ताकि अगर थोड़ी बहुत आपको लगे कि नमक की कमी है तो वो नमक ऊपर से ऐड करेंगे तो इक्वल आपका हर जगह पर बहुत ही ज़बरदस्त सा नमक का टेस्ट आएगा। आपके चावल बिल्कुल भी फीके नहीं लगेंगे। वैसे तो बॉईल करते टाइम आप नमक ऐड कर देते हैं, लेकिन फिर भी मैं इसमें नमक लास्ट में ऐड करती हूँ। तो तमाम जो हमने चिकन का सालन तैयार किया था इसकी हम पूरे की पूरी लेयर ऊपर लगा देंगे। तो यहाँ पर चिकन की मैंने लेयर लगा दी थी, और मेरे पास यहाँ पर ना पुदीने और धनिया की चटनी थी जिसमें थोड़ी सी सब्ज़ मिर्च भी ऐड थी।
तो यहाँ पर थोड़ा-थोड़ा सा मैं यहाँ पर ऐड करती जाऊँगी, इससे टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा आएगा। अदरवाइज़ आप यहाँ पर पुदीने की पत्तियाँ भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर एक तो देखने में भी इसकी लुक बहुत अच्छी लग रही है और बहुत ही यहाँ पर हमारा टेस्टी सा मसाला तैयार हुआ है। तो तमाम मसाला हमने यहाँ पर फैला लिया था और बाकी जो चावल अब बचे हैं हमारे पास, उसकी लेयर ऊपर से हम लगाएँगे अब। तो जितने भी बाकी चावल हैं आपने तमाम चावलों को इस पे ऐड कर देना है और कोशिश करें कि अच्छी तरह से आपका चिकन कवर हो जाए यहाँ पर। और अगेन मैंने यहाँ पर 1 से 2 छोटी सब्ज़ मिर्ची ली थी। ऊपर से मैंने इस तरह से फैला दूँगी, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अगर आपको लग रहा है कि बहुत ज़्यादा स्पाइसी हो जाएगा, तो बिल्कुल भी ऐसा नहीं था। और साथ ही यहाँ पर मैंने 1 से 2 लेमन काट कर रख लिए थे और थोड़े-थोड़े से फासे पर मैं इस तरह से ऊपर से सजा दूँगी, तो देखने में भी अच्छे लगते हैं। और जब आप दम के बाद इसको खोलेंगे ना, बहुत ही अच्छा इसका अरोमा चावलों के अंदर जाएगा। और यहाँ पर अच्छा सा कलर देने के लिए मैंने यहाँ पर ज़्यादा कलर लिया था और थोड़ा-सा कलर आपने थोड़े से पानी में अच्छी तरह से मिक्स कर लेना और इस तरह से बहुत ही फासले पर मैंने इसको ऐड किया था। और बस हमारा यहाँ पर तमाम चीज़ें यहाँ पर डन हो गई हैं। अच्छा, यहाँ पर जब मैंने ऊपर एक लेयर लगाई थी दोबारा से चावलों की, तो वहाँ पर भी मैंने थोड़ा-सा ऊपर से नमक फैला दिया था। तो यहाँ पर रुमाल के साथ मैंने इसको कवर करने के बाद इसको दम पर लगा दिया था तकरीबन 10 से 12 मिनट के लिए। बिल्कुल लो फ्लेम पर आपने दम लगाना है और तकरीबन 10 से 12 मिनट में बहुत ही अच्छा दम इस पे आ गया था। और बस मैं अब आपको चावलों को थोड़ा-सा स्पून लगा कर दिखाती हूँ, खोल के दिखाती हूँ कि हमारे चावल कितने ज़बरदस्त और कितने खुशबूदार और बहुत ही ज़बरदस्त खिले-खिले से चावल बन के रेडी हुए हैं। आप चाहें तो वाइट और येलो इस तरह से भी रख सकते हैं, क्योंकि देखने में अच्छे लगते हैं। लेकिन अगर आपको वाइट अच्छी नहीं लगती, थोड़ा-सा आप स्पून की मदद से इसे मिक्स कर सकते हैं। तो यहाँ पर चावलों को मैंने डिश आउट कर लिया था। आप पुदीने की चटनी के साथ इसे सर्व करें, सलाद के साथ सर्व करें। तो होप सो आपको आज की ये ज़बरदस्त सी वीडियो अच्छी लगी होगी और इस वीडियो को देखने के बाद आपने इस रेसिपी को लाज़मी ट्राई करना है और इफ्तार में आपने लाज़मी ये बिरयानी बनानी है, ताकि आपकी इफ्तार को चार चाँद लग सके। तो होप सो आपको आज की ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दें और अपना फीडबैक लाज़मी दें और दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपसे शेयर करूँगी